सो गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके पीसी के से कंप्यूटर कैबिनेट के एयर फ्लो के बारे में, एयर प्रेशर के बारे में और एक सही फ़ैन कॉन्फ़िगरेशन के बारे में। मैंने कई सारे वीडियो में आपने कहा है आप लोगों से कि आप अपने पीसी केस में सही एयर फ्लो प्रोवाइड करिए, सही कॉन्फ़िगरेशन में फ़ैन को लगाइए ताकि वहाँ पर पीसी केस के अंदर में सही एयर प्रेशर बने, जिससे आपके जो कंपोनेंट हो वो कूल हो पाए, ठंडे हो पाए। क्योंकि हम सब जानते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है वो हीट अप होते हैं तो उनकी जो परफॉर्मेंस है वो डाउन होती है, तो उनको ठंडा रखना ज़रूरी है ताकि उनकी जो परफॉर्मेंस है वो बने रहे। और जो हमारे जो कंप्यूटर कैबिनेट होते हैं, केस रहते हैं, वो बॉक्स टाइप के होते हैं, वहाँ पर कहीं नेचुरल एयर फ्लो, एयर प्रेशर ऐसा कुछ रहता नहीं है। वहाँ पर हमें मैनुअली फ़ैन के थ्रू एक सही फ्लो, सही प्रेशर प्रोवाइड करना पड़ता है ताकि जो कंपोनेंट है वो ठंडे हो पाएँ और ठंडे बने रहें। यहाँ पर बेसिकली जो एयर प्रेशर है वो तीन टाइप के होते हैं, पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है और एक बैलेंस्ड होता है। बैलेंस्ड इज़ काइंड ऑफ इन बिटवीन पॉजिटिव एंड नेगेटिव एयर प्रेशर। सो यहाँ पर इस तीन टाइप के जो एयर प्रेशर है उनके बारे में आज इस वीडियो में बात करूँगा, थोड़ा डिटेल में बताऊँगा क्या चीज़ आपको अपने पीसी केस में इम्प्लीमेंट करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं पॉजिटिव एयर प्रेशर से। तो पॉजिटिव एयर प्रेशर बिल्ट होता है जब कैबिनेट के अंदर जाने वाली हवा का जो अमाउंट है, वॉल्यूम है, वो काफ़ी ज़्यादा हो कैबिनेट से बाहर निकलने वाली हवा से, जो एग्जॉस्ट एयर है उससे। मीन्स द एयर इनटेक इज मोर एंड द एयर एग्जॉस्ट इज वेरी लेस। तो यहाँ पर वो पॉजिटिव प्रेशर बनाता है कैबिनेट के अंदर में। मतलब आपके कैबिनेट में जितने भी फैंस है वो एयर इनटेक का काम कर रहे हैं और एयर एग्जॉस्ट के लिए या तो आप डिपेंड है जो अदर ग्रिल्स वगैरह दिए रहते हैं, PCI एक्सप्रेस एक्सपेंशन स्लॉट्स वगैरह रहते हैं, वहाँ पर आपको ग्रिल मिलते हैं, जो एक्टर क्रैक्स एंड लीक्स वगैरह वहाँ से जो एयर है वो बाहर निकल रही हो, या फिर आप एग्जॉस्ट के लिए सिर्फ एक फ़ैन का यूज़ कर रहे हैं और एयर इनटेक के लिए 5 से 6 फैन आप लगा दिए हैं। तो इस सिनेरियो में जो पीसी केस के जो अंदर है वो पॉजिटिव प्रेशर बिल्टअप होगा। यहाँ पर जो पॉजिटिव प्रेशर है इससे जो काफ़ी सारी जो फ्रेश और ठंडी हवा है एटमॉस्फेयर की, मीन्स रूम की, वो आपके पीसी केस के अंदर जाएंगी, लेकिन यहाँ पर एयर का सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होगा क्योंकि सभी फैन है वो एयर इनटेक का काम कर रहे हैं, एग्जॉस्ट का काम ना के बराबर हो रहा है, जिसके वजह से एयर का सर्कुलेशन उतना अच्छा नहीं रहेगा और इफिशिएंटली वर्क नहीं करेगा। और अगर जितने भी इनटेक फैंस है वो अगर फिल्टर्ड नहीं है, अगर वहाँ पर फिल्टर नहीं लगा है, तो एकदम भारी अमाउंट में जो डस्ट है वो आपके पीसी केस के अंदर में, कैबिनेट के अंदर में एंटर हो जाएगा और आपका जो कैबिनेट है काफ़ी डस्टी रहेगा ना। अब अगर नेगेटिव एयर प्रेशर की बात करें तो नेगेटिव एयर प्रेशर जस्ट पॉजिटिव एयर प्रेशर का उल्टा है, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है। तो नेगेटिव एयर प्रेशर में क्या होता है कि कैबिनेट के अंदर जाने वाली हवा काफ़ी कम होती है और कैबिनेट से बाहर निकलने वाली हवा काफ़ी ज़्यादा होती है। मीन्स द मोर एयर बीइंग पुल्ड आउट देन पुल्ड इन। मीन्स आपके कैबिनेट में जितने भी फैन लगे हुए हैं वो सभी एयर एग्जॉस्ट कर रहे हैं। एयर इनटेक के लिए आपके पास कोई भी फैन नहीं है या फिर आप सिंगल फैन का यूज़ कर रहे हैं। इससे होगा ये कि कैबिनेट के अंदर बहुत कम अमाउंट में, कम वॉल्यूम में हवा जाएगी और एग्जॉस्ट में बहुत ज़्यादा हवा बाहर निकलेगी। तो कैबिनेट के अंदर में एक वैक्यूम क्रिएट होगा जिससे आपके कैबिनेट में जो भी गैप्स वगैरह हैं, जो भी वेंटिलेशन के लिए अदर सोर्सेज दिए जाते हैं, जैसे कि PCI एक्सप्रेस के एक्सपेंशन स्लॉट के जो जगह रहता है वहाँ वेंट मिलते हैं और भी कई जगह गैप्स रहते हैं, लीक्स वगैरह रहते हैं, तो वहाँ सभी जगह से एयर को वैक्यूम क्रिएट होगा। तो जितनी भी जगह रहेगी, खाली जगह रहेगी जहाँ से एयर को अंदर लिया जा सकता है, सक किया जा सकता है, वो उन सभी जगह से एयर को सक किया जाएगा और एयर को एक जो गैप है फिल करने की कोशिश की जाएगी। और इससे होगा ये कि सही अमाउंट में फ्रेश एयर कैबिनेट के अंदर तक नहीं पहुंचेगी, जिससे जो कंपोनेंट है वो इतने अच्छे से ठंडे नहीं हो पाएंगे। प्लस यहाँ पर डस्ट का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है क्योंकि हम पूरे जो कैबिनेट है उसको पूरे कैबिनेट में फिल्टर नहीं लगा सकते। जितने भी अदर वेंटिलेशन के सोर्सेस रहते हैं, जैसे बैक में कुछ आपको मिल जाए, छोटे छोटे होल्स वगैरह कुछ मिलते हैं, या फिर अदर जो गैप्स रहते हैं वहाँ पर हम हर जगह फिल्टर नहीं लगा सकते। और नेगेटिव एयर प्रेशर में सभी जगह से एयर को सक किया जाता है, इनटेक के लिए उसको यूज़ किया जाता है, तो वहाँ पर उन सभी जगह से डस्ट इजीली अंदर एंटर हो सकती है। यहाँ पर पॉजिटिव प्रेशर में भी जो डस्ट है एंटर हो सकती है, लेकिन हम वहाँ पर हमारे पास चांसेस है कि हम फैन में फिल्टर लगाकर उस चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम डस्ट को एंटर होने से अवॉइड नहीं कर सकते। तो जो एयर सर्कुलेशन है वो इतना अच्छा तो रहेगा नहीं, फ्रेश एयर इतनी एक ठीक अमाउंट में अंदर नहीं पहुंचती है और वहाँ पर जो हवा है इतनी अच्छी नहीं रहती है कि जो कंपोनेंट है उसको पूरी तरीके से अच्छे से ठंडा कर सके। अब बात करते हैं बैलेंस्ड एयर प्रेशर की। तो जो बैलेंस्ड एयर प्रेशर है वो पॉजिटिव एयर प्रेशर और नेगेटिव एयर प्रेशर के बीच का है और मोस्ट ऑफ द जो यूजर्स हैं वो बैलेंस्ड एयर प्रेशर सेटअप को यूज़ करते हैं, जहाँ से उनको एक अच्छा परफॉर्मेंस देखने को
मिलता है उस सेटअप के साथ में। यहाँ पर एक न्यूट्रल एयर प्रेशर भी है, लेकिन उस चीज़ को अचीव करना काफ़ी डिफ़िकल्ट है, तो उस चीज़ को मैं कवर नहीं कर रहा हूँ। बैलेंस्ड एयर प्रेशर सेटअप को अचीव करना एक सही फ़ैन कॉन्फ़िगरेशन के साथ में काफ़ी ईजी है, जिसको आप अच्छे से कर सकते हैं और इसमें परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। यहाँ पर फॉर एग्जांपल आपका एक कैबिनेट है जहाँ पर आप फ्रंट में और बॉटम में अगर आपका फ़ैन लगाने का जगह दिया है, तो वहाँ पर उन दोनों ही जगह को आप एयर इनटेक के लिए यूज़ कर सकते हो। वहाँ पर आप फ़ैन लगा के एयर इनटेक कर सकते हो और कैबिनेट के बैक में और टॉप में जो जगह दिया है वहाँ से आप एयर एग्जॉस्ट कर सकते हो, जिससे जो एयर इनटेक है वो भी प्रॉपर अमाउंट में होगी, सही डायरेक्शन में होगी, और जो एयर एग्जॉस्ट है, गर्म हवा ऊपर की तरफ उठ के जाती है तो वहाँ पर वो सही जगह से वो एयर एग्जॉस्ट कर पाएगा। इससे एक सही एयर फ्लो बनेगा। तो आपका जो ग्राफिक कार्ड है लगा जो काफ़ी हीट जनरेट करता है, तो वहाँ पर भी एक अच्छा कूलिंग उसको मिल जाएगा इस सिस्टम के साथ में। बैलेंस्ड एयर प्रेशर सेटअप के साथ में आप पार्शली पॉजिटिव और पार्शली नेगेटिव एयर प्रेशर को अचीव कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको जो एयर एग्जॉस्ट और एयर इनटेक का जो रेशियो है वो एडजस्ट करना पड़ेगा, जिससे आप ये चीज़ें अचीव कर पाएंगे। जैसे कि एयर इनटेक का जो अमाउंट है वो एयर एग्जॉस्ट से थोड़ा ज़्यादा है तो वो पॉजिटिव प्रेशर में आएगा, और जो एयर एग्जॉस्ट का जो अमाउंट है वो एयर इनटेक से थोड़ा ज़्यादा है तो वहाँ पर वो नेगेटिव प्रेशर की तरफ आएगा। तो वो एक पार्शली आप नेगेटिव और पार्शली पॉजिटिव प्रेशर आप यहाँ पर बैलेंस्ड एयर प्रेशर सेटअप के साथ में क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पर बैलेंस्ड एयर फ्लो सेटअप में अगर आपको पॉजिटिव एयर प्रेशर क्रिएट करना है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि नंबर ऑफ इनटेक फैन को बढ़ा दें तो पॉजिटिव एयर प्रेशर सेटअप हो जाएगा। यहाँ पर ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा फ़ैन यूज़ कर रहे हैं और वो फ़ैन कितने RPM में चल रहा है और वो कितने वॉल्यूम एयर को, कितने अमाउंट ऑफ एयर को अंदर पुश कर रहा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके कंप्यूटर कैबिनेट में आपके 2 इनटेक फैन लगे हुए हैं और 3 एग्जॉस्ट फैन लगे हुए हैं, इस हिसाब से वहाँ पर नेगेटिव प्रेशर बनना चाहिए। लेकिन अगर आपके जो इनटेक फैन है वो हाई RPM और हाई अमाउंट में एयर को अंदर भेज रहे हैं और जो एग्जॉस्ट फैन है वो लो RPM में चल रहे हैं और उतने अमाउंट में एयर को बाहर एग्जॉस्ट नहीं कर पा रहे हैं जितने अमाउंट में एयर अंदर आ रही है, तो वहाँ पर वो एक पॉजिटिव प्रेशर बनेगा, ना कि नेगेटिव प्रेशर। तो यहाँ पर ये डिपेंड करता है कि कौन सा फैन कितने RPM में चल रहा है, उस हिसाब से पॉजिटिव नेगेटिव आपको क्रिएट करना पड़ेगा और ध्यान रखना पड़ेगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि इनटेक फैन का नंबर अगर बढ़ा दें या फिर एग्जॉस्ट फैन का नंबर बढ़ाएं तभी आप पॉजिटिव और नेगेटिव एयर प्रेशर को अचीव कर पाएंगे। और हाँ, अगर आप इनटेक फैंस में फिल्टर्स यूज़ कर रहे हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब भी हम फिल्टर यूज़ करते हैं फैन के आगे में तो एक रेजिस्टेंट क्रिएट करता है, जिस हिसाब से वो एक सही प्रेशर में और सही फ्लो में एयर पूरी तरीके से नहीं जाता, वहाँ पर जो एयर फ्लो थोड़ा सा कम हो जाता है एयर फिल्टर के रेजिस्टेंट के कारण से। तो यहाँ पर इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इनटेक फैंस में ज़रूर एयर फिल्टर्स यूज़ करें ताकि जो डस्ट है वो बाहर रहे, केस के अंदर ना जा पाए। और अगर आपको मेजर करना है कि आपके केस में बैलेंस्ड एयर फ्लो है और वहाँ पर पॉजिटिव प्रेशर बन रहा है कि नेगेटिव एयर प्रेशर बन रहा है, तो वहाँ पर आप इंसेंस स्टिक, जिसको अगरबत्ती बोलते हैं, उससे लेके आप जो डिफरेंट वेंट्स वगैरह हैं, पीछे जो एक्सपेंशन स्लॉट वाले जो वेंट रहते हैं, साइड में जो वेंट रहते हैं, कहीं पर जो गैप्स है, क्रैक्स वगैरह, वहाँ पर भी आप उस इंसेंस स्टिक को ले जाके उसमें से जो स्मोक निकलती है उससे आप टेस्ट कर सकते हैं कि जो आपका जो एयर है वो पॉजिटिव प्रेशर की तरफ है कि नेगेटिव प्रेशर की तरफ है। अगर वो जो स्मोक है, धुआं है, वो अंदर की तरफ जा रहा है तो ये चीज़ से आप देख सकते हैं कि आपके कैबिनेट में एक नेगेटिव प्रेशर बन रहा है, और जो धुआं वो बाहर की तरफ आ रहा है तो वो चीज़ से आप देख सकते हैं कि आपके कैबिनेट में एक पॉजिटिव प्रेशर बन रहा है। तो इस चीज़ से आप एक सस्ता और अच्छा तरीका से देख सकते हैं कि आपके कैबिनेट में किस चीज़ का प्रेशर ज़्यादा बन रहा है। तो गाइस, जो बेसिक था वो तो मैंने आपको बता दिया, एयर फ्लो के बारे में, एयर प्रेशर के बारे में, एक फ़ैन कॉन्फ़िगरेशन के बारे में। और यहाँ पर मैं रिकमेंड करूँगा कि आप हमेशा अपने कंप्यूटर केस में बैलेंस्ड एयर फ्लो सेटअप ही करिएगा, जो आपको एक अच्छा परफॉर्मेंस ला के देगा आपके कंप्यूटर केस से। यहाँ पर कोई फिक्स्ड फ़ैन सेटअप नहीं है कि जो मैं आपको बता दूँ कि ये फ़ैन सेटअप है, यहाँ आप करिए और उसके बाद आपको एक अच्छा कूलिंग सोल्यूशन मिल जाएगा। हर केस अलग अलग होता है, डिफरेंट टाइप के फ़ैन होते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि कौन सा केस आप यूज़ कर रहे हैं, कौन सा टाइप का फ़ैन आप यूज़ कर रहे हैं, उस हिसाब से चीज़ें बदल जाती हैं। तो यहाँ पर कोई फिक्स्ड चीज़ें नहीं है, आपको आपके पास जो केस है, आपके पास जो फ़ैन है, उसके हिसाब से आपको खुद को ही ट्राई करना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ें आपको सूट कर रही हैं। बैलेंस्ड एयर फ्लो में आपको क्या चीज़, किस में आपको एक पॉजिटिव एयर प्रेशर मिल रहा है, नेगेटिव एयर प्रेशर मिल रहा है, और क्या चीज़ें आपके कंपोनेंट को एक अच्छा सूट कर रही है, अच्छे से ठंडा रख रही है। तो ये चीज़ें आपको खुद को भी ट्राई करनी पड़ेंगी। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। इस बारे में कुछ भी कहना है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कुछ चीज़ें भूल गया हूँ, छूट गया होगा तो वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। सो गाइस, लाइक करिए अगर आपको वीडियो पसंद आई तो, शेयर करिए, कमेंट करिए, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल। दिस इज प्रसून मालविया एंड आई विल सी यू इन नेक्स्ट वन।